अल्लाह वालों, राम वालों, अपने मजहब को सियासत से बचा लो। नमस्कार दोस्तों, सीएनसी प्रोग्रामिंग ट्रेनिंग सेंटर में आप सभी का स्वागत है। आज हम आपको कुछ ऐसी चीज़ें बताएंगे इंस्टीट्यूट के बारे में, हमारे इंस्टीट्यूट के बारे में भी और बाहर के इंस्टीट्यूट के बारे में भी। हम किसी भी इंस्टीट्यूट की बुराई नहीं कर रहे हैं, ना हम अपने इंस्टीट्यूट की कोई प्रशंसा कर रहे हैं, कोई तारीफ़ कर रहे हैं, बट जो सच्चाई है उस सच्चाई से रूबरू कराना हमारा फ़र्ज बनता है। तो दोस्तों देखिए, अगर आपने कोई कोर्स करना है, चाहे वो सीएनसी प्रोग्रामिंग है, चाहे वीएमसी प्रोग्रामिंग है, चाहे ऑटोकैड 2D ड्राफ्टिंग है, चाहे 3D डिजाइनिंग का कोई भी आपने कोर्स करना है, वो आप जहाँ मर्जी करो, कहीं भी आप कर सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। बट प्रॉब्लम कहाँ पर है? प्रॉब्लम आती है सिलेबस के ऊपर, करवाने का जो तरीका है उसके ऊपर, जो टीचर आपको प्रोवाइड किया जा रहा है उसकी मेंटालिटी के ऊपर कि वो किस तरह से सोचता है, किस तरह से करवाता है आपको। ये सारी चीज़ें अगर प्रॉपर हैं, ठीक हैं, तो आप जहाँ मर्जी ज्वाइन करो, कोई दिक्कत नहीं है, आप इजीली कर सकते हो कोर्स। और डेफिनेटली ये कह सकते हैं कि आप एक परफेक्ट प्रोग्रामर बन सकते हो, परफेक्ट डिजाइनर बन सकते हो। बट अगर ये चीज़ों के उल्ट हो जाए, बिल्कुल टीचर अपना टाइम पास कर रहा है या फिर कोई इंस्टीट्यूट ऐसा ज्वाइन कर लिया जो अपनी टाइमिंग प्रॉपर नहीं दे पा रहा है, ठीक है जी, तो इससे क्या होगा? जो आपने सोचा उसके बिल्कुल विपरीत, उसके बिल्कुल उल्ट होगा, मतलब ऑपोजिट होगा सारा उसका। जो आपने सोचा था वो आपके साथ होगा नहीं। फिर आप ये सोचोगे कि इंस्टीट्यूट में तो सारे गलत करवाते हैं, फेक इंस्टीट्यूट हैं। इंस्टीट्यूट सारे फेक नहीं है। आपने जब ज्वाइन करना है तो उससे पहले आपने हर जगह पूछना है, सावधानी बरतनी है। अगर आप सावधानी बरतोगे तो आप कहीं भी नुकसान करने से बच सकते हो अपना। सबसे पहले देखिए दोस्तों कि ये नहीं होता है कि हमारा सिर्फ पैसे का नुकसान होता है, टाइम का नुकसान हो रहा है, पैसे का नुकसान हो रहा है, और जो हमारा फ्यूचर है वो ख़राब हो रहा है। और इंसल्ट सबसे मेन चीज़ होती है इज्जत। अगर आप कहीं से कोर्स करके जाते हो इंडस्ट्री में, अगर आपका सिलेबस प्रॉपर कंप्लीट नहीं है, आप इंडस्ट्री में चले गए, मालिक ने आपको बोला ये चीज़ आप बना के दिखा दो, आपने बोलना सर मैंने ये चीज़ तो करनी रखी है, मेरे सिलेबस में नहीं था, तो उसने डायरेक्ट क्या बोलना है आपको? आपने कहाँ से सीखा, क्या सीखा है आपने? सबसे पहले कहाँ पर आपकी इंसल्ट किसकी हो रही है? सबसे पहले आपकी हो रही है। उसके बाद कौन से इंस्टीट्यूट से आपने सीखा, उस इंस्टीट्यूट की भी बेइज्जती हो रही है, उस टीचर की भी हो रही है जिसने आपको करवाया है कि नहीं। और कोई भी जो सच्चा टीचर है, आत्मसम्मान वाला जो बंदा होगा, वो कभी भी ये नहीं चाहेगा कि मेरी बाहर जाके कोई भी स्टूडेंट इंसल्ट करे। लेकिन जो आजकल बहुत सारे ये नहीं कहते, कुछ गिनती के बहुत सारे ऐसे इंस्टीट्यूट हैं जो कि मतलब टाइम पास कर रहे हैं, उनको ये कोई लेना देना नहीं है, वो उनके कोई ऐसी सोच नहीं कि बाहर जाके स्टूडेंट हमारे बारे में क्या बात करेंगे। उनको ये है, ये आ गया तो इसको दबा लो, यहाँ पे ये आ गया तो ये ज्वाइन करके जाना चाहिए। यहाँ पे ऐसी वैसी इधर उधर की जो मर्जी बातें बहला फुसला के उसको, चाहे उनकी फीस ज़्यादा है, 15 है, 20 है, 25,000 है, लेकिन अगले ने ज्वाइन करना ही है। कुछ इस तरह से बातों में वो फंसा देते हैं। लेकिन आपने बातों में नहीं आना है, आपने प्रॉपर पड़ताल करनी है, पूरी छानबीन करनी है, क्या करवा रहे हैं, कैसे करवा रहे हैं, इनका तरीका क्या है, इनकी टाइमिंग क्या है। तो दोस्तों इन सारी चीज़ों का आपने ध्यान रखना है, इन बातों का ध्यान रखना है कि जो आपको करवाया जा रहा है वो सिलेबस प्रॉपर है या नहीं है, और जो टीचर आपको प्रोवाइड किया जा रहा है वो प्रॉपर उसका उस फील्ड में मतलब स्कोप है या नहीं है, वो उस फील्ड में स्किल्ड है या नहीं है, उसको उस चीज़ की प्रॉपर नॉलेज है या नहीं है, या जो टीचर आपको प्रोवाइड किया जा रहा है वो बाहर जॉब तो नहीं करता है, उनके पास पार्ट टाइम तो नहीं है। क्योंकि जब वो पार्ट टाइम में करेगा तो आपको प्रॉब्लम होने वाली है, क्योंकि कभी आपका टाइम लगेगा, कभी आपकी क्लास लगेगी, कभी नहीं लगेगी। अगले ने फ़ोन करके बोल देना है सर स्टूडेंट को बोल दीजिए आज मैं नहीं आ सकता, मैं कहीं बाहर हूँ। उन्होंने क्या बोलना है? छुट्टी कर लो आज की। इस टाइप से, इस तरीके से आपका जो टाइम होगा वो ख़राब होगा और पैसा तो वेस्ट होना ही होना है। तो दोस्तों बहुत सारी चीज़ें हैं जिनका आपने ध्यान रखना है कोई भी कोर्स, कोई भी स्टूडेंट कोई भी इंस्टीट्यूट ज्वाइन करने से पहले। और दोस्तों एक और बात है कि बहुत सारे जो स्टूडेंट होते हैं ये चीज़ सोच लेते हैं कि बाहर जो इंस्टीट्यूट है उनमें कई बार ये होता है, उन्होंने अपनी तरफ से ऑफर रखे होते हैं कि इतनी फीस है हमारी, इतने में आ जाइए, इतने में करवा देंगे आपको। अब जिस बंदे को जिस चीज़ की नॉलेज नहीं है, आधा नॉलेज है, वो आधे का ही अगर आपसे मतलब पूरी फीस ले रहा है तो उसका क्या जा रहा है? कुछ नहीं जा रहा है। लेकिन आप सोचते हो कि बहुत बढ़िया है जी, फीस में डिस्काउंट मिल रहा है, ऐसा कुछ नहीं है दोस्तों। अगर डिस्काउंट में आप सोच रहे हो ना, तो हम आपको बोलते हैं कि हम आपके लिए डिस्काउंट रख लेते हैं। ये दिवाली से पहले इस दिवाली से पहले अगर आप कोर्स ज्वाइन करते हो सीएनसी प्रोग्रामिंग का, तो आपकी जो फीस 10,000 है, 10,000 की जगह आपके 7500 रुपये लगेगी, 7500। और ये नहीं है कि सिलेबस आपका आधा हो जाएगा, नहीं, सिलेबस पूरा करवाएंगे,
फीस चाहे 7500 होगी, लेकिन आपका सिलेबस पूरा कंप्लीट होगा। कहीं भी आप जाके ये नहीं कह सकते सर मेरे को ये चीज़ आती ये नहीं आती, प्रॉपर जो सिलेबस होगा वो आपका कंप्लीट होगा। तो दोस्तों, इंस्टीट्यूट ज्वाइन करने से पहले मेन सावधानियां आपने रखनी है, बाद में कोई पछताने का कोई फ़ायदा नहीं है, इसलिए इन चीज़ों को अपने माइंड में रखिए। और कोई भी अगर आपके क्वेश्चन हैं, कोई भी सवाल हैं आपने पूछने हैं, तो हमारे इंस्टीट्यूट आप विजिट कर सकते हो, नहीं तो हमारे नंबर नीचे फ्लैश हो रहे हैं, उन नंबर्स पर आप कॉल करके कोई भी इंक्वायरी करनी हो वो इंक्वायरी कर सकते हो। तो दोस्तों, आज के लिए इतना ही। जय हिंद, जय भारत।